Everyone, so today we will discuss about the further topics of matrices. In previous class we just discussed about the definition of a matrix and the elements of the matrix. So today we will discuss about the further elements or the order and the position of an element in a matrix. So these three things are basic things about the matrices. So to define these all things, we just need to check first the number of, let us consider a matrix A. Suppose we just call this a matrix A, then we have to find the number of rows and the number of columns of this matrix. So here, number of rows 1, 2 and 3 are 3, number of columns 1 and 2, so number of columns are 2. So elements can be components, letters or random characters. For example, A, B, C, D. These can be elements of a matrix. In matrix A, here elements are 1, 3, 4, 5, 7 and 9. These are elements of matrix A. Now, to find the order of a matrix, this is important to know the number of rows and the number of columns of a matrix. Here number of rows are 3 and number of columns are 2. So 3 by 2 is the order of a matrix. And now, position of an element. Position of an element is always unique. In general, we represent position of an element in round brackets, row and column. For example, if we consider matrix A, if we have to find one-oneth element of matrix A, then one-oneth element, then we will check first row and first column. So here common element is 1. So, one-oneth element will be 1. Similarly, if we have to find 1-2-oneth element, this means first row and second column. First row and second column. Then the common element will be 3. So, 3 is the answer. So, we can find, similarly, all the elements of the matrix A, and in the last we will have 3-2-oneth element. This means third row and the second column. So common element is 2. Common element is 9. So 9 is the 3-2-oneth element of matrix A. One more important thing to find the order of a matrix. Remember, the first part of this will be always from the number of rows and the second part will be number of columns. This is the representation. Of an order of a matrix. Now we will discuss about the addition of a matrix. Firstly, and very important thing for the addition of a matrix, there is only a one rule which we have to check. The matrices which we will add, they should have same order. That is,
the only matrix which we can add, they should have the same order. ये ज़्यादा अच्छे से clear तब होगा जब हम एक example लेंगे. Suppose consider matrix A of order 2 cross 2 and a matrix B of order 2 cross 2. अब यहाँ पर both matrix A and B have same order, so we can add both the matrix. So we get the resultant matrix this A plus B. Let us suppose we say the matrix C. अब यहाँ पर हम इस मैट्रिक्स के एलिमेंट्स कैसे फाइंड आउट करेंगे? हमने कुछ नहीं करना है. वी जस्ट हैव टू सिंपली ऐड द कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स, दैट इज कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स ऑफ मैट्रिक्स ए एंड कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स ऑफ मैट्रिक्स बी. सो फॉर जैसे अब यहाँ पे हम चेक कर सकते हैं कॉरस्पॉन्डिंग. सपोज हमने यहाँ से वन वनथ एलिमेंट ऑफ ए उठाया, वन, तो यहाँ से भी हम वन वनथ एलिमेंट ही उठाएंगे बी का. सो कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट टू का इज वन, थ्री प्लस फोर एंड कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट ऑफ फोर इज फाइव. सो दिस विल बी ऑफ ऑर्डर टू क्रॉस टू. सो वी गेट दिस रिजल्टेंट मैट्रिक्स. सो दिस वॉज द बेसिक रूल एंड इम्पॉर्टेंट वन कि हम उन्हीं दो मैट्रिक्स को ऐड कर सकते हैं जिनका सेम ऑर्डर होगा. सिमिलरली इफ वी टॉक अबाउट द सब्ट्रैक्शन ऑफ अ मैट्रिक्स, सपोज हम यही दो मैट्रिक्स कंसिडर कर लेते हैं, तो इसमें भी यही सेम रूल लगेगा जो हमने एडिशन में लगाया है. दैट इज वी कैन ओनली सब्ट्रैक्ट दोज मैट्रिसेस विच हैव सेम ऑर्डर. तो अगर हमने इन्हीं को ही कंसिडर कर लिया तो रिजल्टेंट मैट्रिक्स विल बी ए माइनस बी से मैट्रिक्स सी. दिस इज द रिजल्टेंट मैट्रिक्स. सो यहाँ पे भी वही रूल होगा, कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स विल बी सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम द मैट्रिक्स ए एंड मैट्रिक्स बी. फॉर एग्जाम्पल ए कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट इज माइनस टू, टू कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट इज माइनस वन, थ्री माइनस फोर एंड फोर माइनस फाइव. दिस विल ऑल्सो ऑर्डर टू क्रॉस टू. सो दिस विल बी द रिजल्टिंग मैट्रिक्स. डिस्कस अबाउट द मल्टीप्लीकेशन ऑफ अ मैट्रिक्स. इसको डिस्कस करने से पहले हम सिंपल प्रोडक्ट के बारे में डिस्कस करेंगे. जैसे फॉर एग्जाम्पल 2 क्रॉस 3 इज अ नॉर्मल प्रोडक्ट. इसको हम 3 क्रॉस 2 भी लिख सकते हैं. तो हमें पता है इन जनरल अगर हम बात करें x मल्टीप्लाई बाय y इज ऑल्सो कैन बी रिटन एज y मल्टीप्लाई वेयर x कॉमा y आर नंबर्स. ठीक है, तो ये जो प्रॉपर्टी होती है दिस प्रॉपर्टी इज नोन एज कम्पैक्ट कॉमिटेटिव प्रॉपर्टी. सॉरी, तो प्रोडक्ट फाइंड आउट करने के लिए हमें पहले चेक करनी पड़ती है उसकी कंपैटिबिलिटी. नाउ व्हाट इज कंपैटिबिलिटी? यहाँ पे कंपैटिबिलिटी जो है वो मस्ट. अब जैसे हमने यहाँ पर देखा था, अब जैसे हमने यहाँ पे कॉम्पिटेटिव प्रॉपर्टी की बात करी, तो हम यहाँ से एक जनरल एक रिजल्ट फाइंड आउट कर सकते हैं कि इन जनरल जब ये नंबर्स होते हैं x और y जब नंबर्स हैं तो ये वाली प्रॉपर्टी को हम कहते हैं कॉम्पिटेटिव प्रॉपर्टी. तो कॉम्पिटेटिव प्रॉपर्टी ऑलवेज होल्ड्स फॉर नंबर, बट जब हम बात करें इन मैट्रिक्स दैट इज ए मल्टीप्लाई बाय बी, सो बी क्रॉस ए हम नॉट ऑलवेज. ये प्रॉपर्टी हमेशा के लिए ट्रू नहीं है. तो हमें पता चल गई एक प्रॉपर्टी इसकी कि इन मैट्रिक्स कॉमिटेटिव प्रॉपर्टी
does not hold. Now, अब कंपैटिबिलिटी होती क्या है? कंपैटिबिलिटी हमें चेक करने के लिए हम ए क्रॉस बी को ऐसे भी लिख सकते हैं, ए इंटू बी. अब कंपैटिबिलिटी चेक करने के लिए ए बी की, दिस इज फॉर ए बी नॉट फॉर बी ए. बी ए एंड ए बी बोथ आर डिफरेंट थिंग्स. अब हमने अगर ए बी की कंपैटिबिलिटी चेक करनी है, इसका मतलब क्या है? कंपैटिबिलिटी कैसे चेक होती है? कंपैटिबिलिटी मींस कि जब कॉलम्स ऑफ ए आर इक्वल्स टू रोज नंबर ऑफ रोज ऑफ बी, तब जब ये दोनों चीज़ें इक्वल होंगी तब हम बोलेंगे कि ए बी जो है वो कंपैटिबल है. एग्जाम्पल लेके देखते हैं. अगर ए कोई हमारी मैट्रिक्स है 2x3 की और बी कोई मैट्रिक्स है 3x4 की, तो यहाँ पे नंबर ऑफ कॉलम्स ऑफ ए, नंबर ऑफ कॉलम्स ऑफ ए हैं 3, नंबर ऑफ रोज ऑफ बी हैं 3. तो ये दोनों जो हैं इक्वल हैं. दिस इम्प्लाइज ए एंड बी इज कंपैटिबल. कंपैटिबल मीन्स वी कैन फाइंड द प्रोडक्ट ए बी. इफ suppose A is 2x3 and B is 2x4. So here number of columns are of A is 3 and number of rows of B is 2. These are not equal. This implies A B is not compatible. That is, we cannot find this product. This product does not hold. नाउ अब हमने प्रोडक्ट मैट्रिक्स का कैसे फाइंड करना है. सपोज हम कंसिडर कर लेते हैं एक मैट्रिक्स 1 2 3 4, बी 3 2 1 एंड 4. नाउ ए इज ऑफ ऑर्डर 2x2, दिस इज ऑफ 2. नाउ टू फाइंड प्रोडक्ट ए बी, फर्स्ट वी विल चेक द कंपैटिबिलिटी. दिस इज कंपैटिबल बिकॉज नंबर ऑफ columns of A and number of rows of B are equal, so AB is compatible. This product is compatible. So to find the elements of this product, say this will be matrix C. अब इस matrix के elements को find out करने के लिए simple steps हैं. जैसे हमने क्या करना है, we will consider first row of matrix A. And then we will multiply columns of matrix B 1 by 1. एंड देन उसके बाद हमने ऐड कर देने हैं वो एलिमेंट्स सेपरेटली. कौन से एलिमेंट्स? कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स. इसको करके देखते हैं तब ज़्यादा अच्छे से क्लियर होगा. हम क्या कह रहे हैं, पहले फर्स्ट रो ऑफ ए, फर्स्ट रो ऑफ ए, देन कॉलम्स ऑफ बी 1 by 1, फर्स्ट रो ऑफ ए एंड फर्स्ट कॉलम ऑफ बी. अब हमने इनको मल्टीप्लाई करना है इनके कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को, देन हमने इसे ऐड करना है. सपोज यहाँ 1 from 3, देन ऐड करना है 2 into 1. अब फॉर 1 2th element means this element, first row is will be multiplied with second column, corresponding element first element to first element plus second element to second element. Similarly in elements ke liye bhi second row and first column 3 multiplied by 3 plus 4 multiplied by 1, and this row this column 3x2 plus 4x4. एंड नाउ ऑर्डर ऑफ दिस मैट्रिक्स. हमने यहाँ पे अभी एक चीज़ पढ़ी थी कंपैटिबिलिटी. कंपैटिबिलिटी से हमें क्या पता चलता है? कंपैटिबिलिटी हमने बोला कि कॉलम्स ऑफ ए और
रोज ऑफ बी जो है वो इक्वल होनी चाहिए। इससे क्या होता है, हमें ऑर्डर का पता चल जाता है। ऑर्डर कैसे पता चलेगा, अब सपोज अगर हमारे पास यहाँ पर 2 क्रॉस 3 हैं और ये 3 क्रॉस 4 है, तो दिस विल मेक इजी एंड विल हेल्प अस टू फाइंड द ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स ए इंटू बी, दैट इज 2 क्रॉस 4। सिमिलरली तो यहाँ पर इसका ऑर्डर आ जाएगा 2 क्रॉस 2। अब सिंपल, सो दिस विल बी द रिजल्टिंग मैट्रिक्स। सो दिस वॉज द मल्टीप्लीकेशन ऑफ अ मैट्रिक्स। ये हमारा हो चुका है। अब हम अब इसकी एक और हमने एक टॉपिक डिस्कस करना है जो है ट्रांसपोज ऑफ अ मैट्रिक्स। नाउ व्हाट इज अ ट्रांसपोज। ट्रांसपोज से पहले हमें एक चीज पता होनी चाहिए, एक हमारे पास जनरल और हम कह सकते हैं ट्रिवियल ट्रिवियल मैट्रिक्स होती है, एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स। दिस इज मोस्ट इम्पॉर्टेंट मैट्रिक्स, हर एक क्वेश्चन में यूज होते हैं। आइडेंटिटी मैट्रिक्स क्या होती है, आइडेंटिटी से ही हमें आइडिया हो रहा है, जहाँ पे एलिमेंट्स, जहाँ पे कुछ वन होगा, वन क्या होगा यहाँ पे एलिमेंट। आइडेंटिटी मैट्रिक्स ऐसी होती है, उसको हम डिनोट करते हैं बाय, लेट अस कंसिडर आई मैट्रिक्स ऑफ ऑर्डर 3 क्रॉस 3। तो हम 3 क्रॉस 3 के ऑर्डर में आइडेंटिटी मैट्रिक्स को कैसे डिफाइन करेंगे, जिसका एलिमेंट जिसके एलिमेंट्स ऐसे होंगे। ये 2 क्रॉस 2 की भी होती है, 1 1 3 3, सो ऑन, हम ऐसे लिख सकते हैं। अब इनका मतलब क्या होता है, ये एलिमेंट्स कौन से होते हैं आपको देखो। अब फर्स्ट ऑफ ऑल, आइडेंटिटी मैट्रिक्स ऑलवेज अ स्क्वायर मैट्रिक्स, हमेशा स्क्वायर मैट्रिक्स होगी। जहाँ पे स्क्वायर मैट्रिक्स होती है हमें पता है वहाँ पे एक डायगनल भी होता है, वहाँ पे डायगनल की बात होगी। ऑलवेज स्क्वायर मैट्रिक्स में हमें एक डायगनल मिलेगा, डायगनल सपोज अब हमने यहाँ पे 3 क्रॉस 3 है, इसके डायगनल ये रहा, डायगनल हमने हमेशा लेफ्ट टू राइट वाला चेक करना है। सिमिलरली इसके लिए, और ऐसे ही और ऑर्डर्स के लिए भी कर सकते हैं, एन क्रॉस एन, ये कुछ भी नंबर हो सकता है, वेयर एन बिलोंग्स टू सम नेचुरल नंबर। तो यहाँ पे ये मैट्रिक्स होगी। तो हम आइडेंटिटी मैट्रिक्स को डिफाइन कर सकते हैं कि आइडेंटिटी मैट्रिक्स वो मैट्रिक्स होती है जिसके डायगनल एलिमेंट्स 1 होते हैं एंड अदर एलिमेंट्स और या फिर कह सकते हैं नॉन डायगनल एलिमेंट्स वो इक्वल्स टू 0 होते हैं। तो ये हमारी आइडेंटिटी मैट्रिक्स होती है, इसको हम ऑलवेज डिनोट करते हैं फ्रॉम आई। तो अब हमने बात करनी है ट्रांसपोज ऑफ अ मैट्रिक्स। ट्रांसपोज ऑफ अ मैट्रिक्स क्या होता है, सपोज हम एक मैट्रिक्स लेते हैं ए मैट्रिक्स, जिसके एलिमेंट्स जो ऑर्डर है 2 क्रॉस 2 की, 1 2 3 4। अब हम ट्रांसपोज ऑफ अ मैट्रिक्स को डिनोट करते हैं ए ट्रांसपोज, ये एक डैश होता है, और ए टी से भी डिनोट करते हैं। तो इसका मतलब क्या होता है, यहाँ पर इंटरचेंज होता है, इंटरचेंज किसका, ऑफ रोज एंड कॉलम्स, दैट इज रोज आर गेट इंटरचेंज टू कॉलम्स एंड कॉलम्स आर गेट इंटरचेंज टू रो। दैट इज अगर हमने ए मैट्रिक्स का ट्रांसपोज लेना है यहाँ पर, तो जो यहाँ पर रोज थी वो कॉलम्स बन जाएंगे और जो कॉलम्स थी वो रोज बन जाएंगे। अब सपोज यहाँ पर फर्स्ट रो क्या थी हमारी, ये 1 एंड 2, तो ये जो यहाँ रो थी अब यहाँ पर कॉलम बन जाएगी 1 एंड 2। सिमिलरली सेकेंड रो हमारी 3 4 थी, तो अभी यहाँ पर कॉलम बन जाएगा। सिमिलरली हम कॉलम से भी चेक कर सकते हैं, फर्स्ट कॉलम हमारा 1 3 था, तो यहाँ पर फर्स्ट रो हमारी 1 3 बन गई, सेकेंड कॉलम हमारा 2 4 था, तो सेकेंड रो हमारी 2 4 बन गई। ऑर्डर हमेशा इसका सेम रहेगा, और ये ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पर ऑर्डर हमारा ये सेम ही होना चाहिए, मतलब स्क्वायर मैट्रिक्स ही होनी चाहिए, ये कुछ भी हो सकता है, एन क्रॉस एम।
कैन बी डिफरेंट, कैन बी इक्वल, पर ये है कि एन क्रॉस एम ऑलवेज बिलोंग्स टू नेचुरल नंबर्स. ओके, अब एक और प्रॉपर्टी, एक मैट्रिक्स होती है सिमेट्रिक मैट्रिक्स. अब सिमेट्रिक मैट्रिक्स क्या होती है? सिमेट्रिक मैट्रिक्स होती है जो सिंपल ए मैट्रिक्स इज इक्वल टू ए ट्रांसपोज, और वी कैन से ए इक्वल्स टू ए ट्रांसपोज. जो ये प्रॉपर्टी होल्ड करती है उसको हम सिमेट्रिक मैट्रिक्स बोलते हैं. सपोज एक सिंपल एग्जाम्पल ही उठा लेते हैं. अब एग्जाम्पल आइडेंटिटी ले लेते हैं. आइडेंटिटी मैट्रिक्स ऑफ ऑर्डर, कौन से ऑर्डर की लेनी है हमने? हम 3x3 ऑर्डर की उठा लेते हैं, 3x3 की. तो अब अगर हम इसका ट्रांसपोज निकालेंगे, आइडेंटिटी का ट्रांसपोज और ये, तो इसका ट्रांसपोज यही रहेगा. दिस विल बिकम दिस, दिस विल बिकम दिस, दिस विल बिकम. तो ये यही रहा, यही ये चीज़ सेम है. तो यहाँ पर ये हो गया, दिस इम्प्लाइज आइडेंटिटी इक्वल्स टू आइडेंटिटी ट्रांसपोज. तो ये तो बेसिक एग्जांपल है सिमेट्रिक मैट्रिक्स का. हमें यहाँ से एक चीज़ पता चल रही है कि ट्रांसपोज जब भी हम किसी मैट्रिक्स का लेंगे तो हमेशा हमारे जो डायगनल एलिमेंट्स होंगे वो हमेशा सेम पोजिशन पर ही रहेंगे. डायगनल एलिमेंट्स कभी अपने पोजिशन चेंज नहीं करते ए ट्रांसपोज, ट्रांसपोज के उसमें हमेशा डायगनल एलिमेंट्स सेम रहेंगे. तो मैट्रिक्स सिमेट्रिक मैट्रिक्स होगी, डायगनल एलिमेंट्स का तो कुछ लेना देना ही नहीं रहेगा ना, तो डायगनल एलिमेंट सेम ही रहेंगे. दैट इज ए आई जे इज इक्वल्स टू ए जे आई. अब आई और जे क्या है? ये पोजीशंस हैं, पोजीशंस ऑफ एलिमेंट ऑफ मैट्रिक्स जो अभी हमने पहले डिस्कस करी थी, जैसे 1 2 एंड 2 1. जैसे सपोज अगर हम यहाँ करें, ए 1 2 का मतलब क्या हुआ? ए 1 2th एलिमेंट, 1 2th एलिमेंट, 1 2th फर्स्ट रो एंड सेकंड कॉलम. फर्स्ट रो एंड सेकंड कॉलम मतलब ये एलिमेंट, एंड इसका मतलब हुआ सेकंड रो एंड फर्स्ट कॉलम, सेकंड रो एंड फर्स्ट कॉलम मतलब ये एलिमेंट, जिनके ये वाले एलिमेंट्स सेम होंगे. सपोज इसके लिए ये वाला एलिमेंट और इसके लिए ये वाला, जिनके ये एलिमेंट सेम होंगे वो हमारे सिमेट्रिक मैट्रिक्स होगी. सिमिलरली वैसे ही हम स्क्यू सिमेट्रिक की बात करेंगे. स्क्यू सिमेट्रिक की प्रॉपर्टी होती है ए इक्वल्स टू ए ट्रांसपोज पर साथ में माइनस, और ए इक्वल्स टू ए ट्रांसपोज माइनस, ये प्रॉपर्टी. अब सिमेट्रिक मैट्रिक्स के लिए हमने, जैसे हमने सिमेट्रिक मैट्रिक्स के लिए पढ़ा था कि ए आई जे इज इक्वल्स टू ए जे आई, तो स्क्यू सिमेट्रिक के लिए ये प्रॉपर्टी होती है ए आई जे इज इक्वल्स टू ए जे आई बट साथ में माइनस का साइन. अब इसका क्या मतलब हुआ कि सपोज हमने ए मैट्रिक्स को ही कंसिडर कर ली, 3x3 ऑर्डर की ही करेंगे. सपोज हमने ये मैट्रिक्स ले ली 1 -1 2 -2 3 -3, इनका तो यही डायगनल एलिमेंट चाहे जो मर्जी हो. अब इसकी बात कर रहे हैं, इसका मतलब तो यही है कि ए आई जे मतलब ए 1 2 एलिमेंट इज इक्वल्स टू ए माइनस ऑफ 2 1 एलिमेंट. तो ये चीज़ जो है वो ये चीज़ बताती है हमें. अब सिमेट्रिक स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स की एक प्रॉपर्टी होती है कि जो इसके डायगनल एलिमेंट्स होते हैं दैट आर ऑलवेज इक्वल्स टू ज़ीरो. हमेशा स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स के जो डायगनल एलिमेंट्स होते हैं वो ज़ीरो होते हैं, और प्लस साथ में ये वाली प्रॉपर्टी, जो ये दोनों प्रॉपर्टी होल्ड करती हैं वो स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स होती है. सो दिस वॉज द कंसेप्ट्स जो आज हमने पढ़े हैं. ये सारे हमने आज इनकी काफ़ी कुछ हमने इसका कवर कर लिया है. अगर अब हम नेक्स्ट क्लास में इसके आगे की प्रॉपर्टीज़ डिस्कस करेंगे, क्या ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स होती है, आइडमपोटेंट मैट्रिक्स क्या होती है, एंड इनवॉल्यूटरी मैट्रिक्स, ये सब कुछ हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे. एंड वी विल ऑलवेज डिस्कस अबाउट द इनवर्स ऑफ अ मैट्रिक्स, एडजॉइंट, ये सारी चीज़ें. सो स्टे ट्यून. एंड अगर आपको आज की वीडियो में कोई भी प्रॉब्लम आती है तो प्लीज़ मेक श्योर आप इसे अच्छे से हमारे साथ डिस्कस करें. अपनी कोई भी प्रॉब्लम है उन्हें कमेंट्स ज़रूर करें, ताकि और इस प्रॉब्लम वीडियो में कोई प्रॉब्लम है तो ये भी आप ज़रूर डिस्कस करना. एंड सब्सक्राइब आवर चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन टू एंड शेयर योर कमेंट्स. थैंक यू.